हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। आशा करता हूँ सब अच्छे ही होंगे। फिर से लेके आए एक वीडियो अपना। ये वर्लपूल की वॉशिंग मशीन है और इसमें समस्या क्या आ रही है दोस्तों, कस्टमर ने बताया इसमें बहुत ज़्यादा नॉइस आ रही है और नॉइस के कारण इसकी स्पीड भी कम हो गई है वाश कपड़ा धोने की। तो इसमें देख पाते हैं क्या समस्या है। सबसे पहले इस रेड कैप को निकाल लोगे, इसके अंदर पेच है, उस पेच को खोलना होगा। वो पेचकस की सहायता से खुल जाएगा और 10 नंबर टी लगती है उससे भी खुल जाएगा। जो आपके पास अवेलेबल है उससे खोल लीजिए। इसमें पेचकस का माइनस लगेगा, माइनस से खुल जाएगा। बिल्कुल देख पा रहे हो, हम खोल रहे हैं इसको, आप भी इसी तरह से खोल लीजिए। दोस्तों हमारे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, ताकि नई नई नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हम दोनों हाथों से पकड़ के इस पहले सेक्टर को बाहर निकाल लेंगे आसान तरीके से। देख पा रहे हो ये अपनी गियर बक्सा का ये सापट है, इसमें चाल होगी दोस्त। देख पा रहे हो हिल रहा है पूरी तरह से, इसमें चाल होगी और चाल के कारण इसके अंदर गिरारी टूट गई है और उसी के कारण इसमें मोटी आवाज़ आ रही है, बहुत ज़्यादा नॉइस। तो इसको चेंज करने बेहतर होगा। ये इस तरह का गियर बक्स आता है जो मार्केट में मिल जाएंगे, आप बिल आके चेंज कर सकते हो दोस्तों। ये वाली गिरारी इसके अंदर से टूट गई है। किस तरह से चेंज होगी स्टेप बाय स्टेप आप बने रहे वीडियो में। वीडियो को स्किप नहीं करना, पूरा वीडियो देखना, आप भी इसी तरह से रिपेयरिंग करना सीख जाओगे। ये आपकी वॉशिंग मशीन इसी तरह समस्या कर रही है तो आप भी चेंज कर सकते हो। देख पा रहे हो हमने इस तरह का होता है। ये प्लास्टिक की पुली आती है दोस्तों, ये अपनी सही है, ख़राब नहीं हो पाई है। तो इसको खोल लेंगे, इसको अलग कर लेंगे, नया गियर बक्सा हम इसी को लगाएंगे बाद में। तो आप भी इसी तरह से दोस्तों सर्विस या रिपेयरिंग वॉशिंग मशीन का हमारा यूट्यूब चैनल देखकर कर सकते हो, मुकेश विद टेक्नीशियन। इसमें 6 पेज आता है दोस्तों, 6 पेज को खोल लेंगे और गियर बक्सा अपना बाहर आ जाएगा। देख पा रहे हो आप अपना जो गियर बक्सा बाहर आ गया है, दिखा रहे सो इस तरह से आवाज़ आ रहा है। देख पा रहे हो आप, इसमें चाल हो गई है और ये चेंज करना ही उचित होगा। हम नया गियर बक्सा लगा रहे हैं। बिल्कुल आप भी इसी तरह से रिपेयरिंग एंड सर्विस कर सकते हैं दोस्तों। देख पा रहे हो हमारा गियर बक्सा जो कंप्लीट हो गया है लगाकर। अब इसको वापस सेट कर देंगे, वॉशिंग मशीन को चालू करके दिखाएंगे आपको। ये अपनी जो पुली थी गियर बक्सा की, पुरानी वाली पुली लगा दी, वो बिल्कुल सही थी, उसी को सेट कर दिया वापसी, क्योंकि इसमें पुली की समस्या नहीं थी, इसमें गियर बक्सा की समस्या थी। दोस्तों हमारी वॉशिंग मशीन बिल्कुल कंप्लीट हो गई है, हम आपको चालू करके दिखाएंगे इसको। देख पा रहे हो आप, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से मशीन चल रही है, इसमें कोई आवाज़ नहीं आ रही है, बिल्कुल भी कोई नॉइज नहीं है और स्मूथ चल रही है वॉशिंग मशीन। ऐसी कोई नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।